बस मैं अंतिम बार अग्निदान करने जा रहा हूं। हे विधिनाथ, तूने ब्रजघात किया। हे विधिनाथ, तूने ब्रजघात किया। यो कहकर राजा मूर्छित होते हैं। शमशान घाट कोहरा में मचाते गीत शिकार भी रोते। हे सूर्यदेव, तुम ठहरो ठहरो, मैं चिता यहां सजाता हूं और चिता में आग लगा करके मैं खुद जल के मर जाता हूँ। रुक जाओ रुदल, आवाज सीता में आग मत लगाओ। आकाश मार्ग से आवाज आ रही है। ओम नमः शिवाय। ओम भगवती वासुदेवाय। रुदल, प्रभु मैं देवों का देव महादेव बोल रहा हूँ। रुदल, प्रभु आपने ये अग्नि दान करने से, अंतिम संस्कार करने से मुझे मना क्यों किया प्रभु? मैंने इसलिए मना किया। हाँ प्रभु। पुत्र और पत्नी जीवित हो जाएंगे। इंद्रजीत का दहना हाथ के कंगुलिया उंगली में अमृत बसता है, उसे चीर के दोनों को मुख में दे दो, दोनों जिंदा हो जाएंगे। रुदल, शायद ऊपर वालों भी झूठ बोलते हैं। मेरे सामने में पुत्र मर गया, पत्नी इस दुनिया को छोड़कर चली गई और कहते हैं जीवित हो जाएगा। हो सकता है कि संसार में ऊपर वालों की महिमा तो अगम अपार होती है। ईश्वर के इशारे के बिना एक पत्ता तक नहीं हिल सकता। ये ध्रुव सत्य भी हो सकता है। एक बार मैं प्रयास कर देखता हूं कि यह जीवित होता है कि नहीं, तब मैं समझूंगा। और यह अग्नि दान करना ये मुझे मना कर दिया। सच ही कहा भगवान शिव ने, कहते न सुता बहगावो, बेल भोरे भिनसार हो, भज नारायण को नाम। बोला मेरी अर्धांगिनी, मेरा बच्चा इंद्रजीत दासना हजूरी स्वामी जी। हाँ मेरी अर्धांगिनी, दासना
मेरे लाल नित दिना सेवा बाबू रही भोला सिंदूरे सोहागने सुहागवती भव मेरी अर्धांगिनी स्वामीनाथ भोला स्वामीनाथ राहबा तुए ब्याहे स्वामीनाथ बेटा मेरा लाल नह तो केसर बाबू टूटतो की लम्होवा में आओ फूला हे स्वामी और मेरा बच्चा इंद्रजीत आज मेरा पुत्र और पत्नी भी मिल गई, पुत्र भी जिंदा हो गया। कहते हैं कि प्रभु सब काम हो रहा है, आपकी कृपा से करते हो तुम कन्हैया, मेरा नाम हो रहा है। मेरी अर्धांगिनी असीम कृपा है भगवान की, जो मरे हुए लाश को जिंदा कर दिया। आज मैं धन्य हो गया। बोला हे स्वामीनाथ, ये इंद्रजीत कुमार मेरा पुत्र, ये तो स्कूल में पढ़ रहा था स्वामीनाथ। ये हाँ, इन्हें भी तुम्हारे पास में मैंने देखा मरा हुआ लाश को। ये तो इंद्रजीत ही बताएंगे, तो मध्य प्रदेश में पढ़ता था। हे स्वामीनाथ, क्या अब ये कबेरा गोदी पियावा फुला लिया स्वामी फुला मेरे लाल मत रहो। एक कबेरा गोदी में स्वामी अर्धांगिनी लियो ये खिलौना। हे स्वामीनाथ, फूला चलो, और मेरा पुत्र भी जिंदा है, पत्नी भी। और आज जो 12 वर्ष भैया आल्हा ने मुझे श्राप दिया, आज वह 12 वर्ष की तपस्या पूर्ण हो चुका। और जाऊंगा गंगा में स्नान करूंगा, और स्नान करने के बाद जिस तरह से मैं था उसी तरह से हो जाऊंगा, क्योंकि ये शरीर में, मेरे शरीर में घाव है। और उसके बाद राजमहल चलूंगा, क्योंकि मैंने अपने आंखों के सामने में देख चुका हूं कि शीशागढ़ की राजा बाला सिंह
भाभी सोना को इस मार्ग से हर कर ले जा रहा था और चिल्ला रही थी, भाभी तेवर जी बचाओ बचाओ बचाओ। चलो विलंब न करो मेरी अर्धांगिनी। चलिए स्वामीनाथ, यहाँ से गंगा घाट हम लोग चलते हैं। चलो मेरा बच्चा, हंसी खुशी की बात है, अब किसी प्रकार की चिंता करने की जरूरत नहीं है मेरी अर्धांगिनी। और साथ ही साथ एक कृष्णाष्टमी के शुभ अवसर पर जो 3 रात से शानदार कार्यक्रम हमारे तमाम युवक कमेटी महोदय से कार्यक्रम दिखाए जा रहे हैं, तो ये जो आपके सामने माननीय कंपनी श्री सीताराम शर्मा की तरफ से आज ये रुदल की वनवास और सोना की हरण आपने देखे, ये रुदल वनवास ये खंड खत्म हो चुकी है। और साथ ही साथ मैं अपने रोनसर महोदय अयोध्या प्रसाद को बुलाता हूं और अपना वह 1-2 वक्तव्य देंगे। उसके बाद कुछ आगे के कार्यक्रम मनोरंजन के लिए चलेगी। आइए हमारे निरंकारी बाबा रोनसर महोदय।